बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद नबी तुम यूट्यूब चैनल दे पे देहाती मुंडा व्लॉग ते अज आप बजी तोते को लेंदे पे हैं छली ते ओ तो दिखेने हैं ते वो बड़े ही शौक दे खाने उन्होंने वास्ते बहुत ही फायदेमंद है। और तो दिखाऊँ बैक कैमरे दे नाल इस छली का आप 4 टुकड़े करके देंगे हूँ सी इन्ना घटेने नाल नाल तो दिखेने हैं दो मुर्गी ते उनके बच्चे भी बड़े तांगे कने असें खा देना। ऐसे दे दें पे ना वो बहुत ही शौक दे खाने। ये अपनी जोड़ी है ना बहुत ही प्यारी जोड़ी है। ये अपने को जी मादी बैठी है ना ये जेड़े बच्चे भी देंदी लाल आखे देंदी। ये परला इना नारी वे ओली जड़ी बैठी वे ए मादी वे नार दी एक आँख हो रहे थे एक हो रही है एक ब्लैक है एक वाइट है और मादी दी दुए आँखी ब्लैक दे विच बहुत ज़बरदस्त जोड़ी है। इन्हों के जेड़े बच्चे ने लाल आखे जाने और दूजी जोड़ी है ही वे इन्हें 4 अंडे लहायन ते 2 बच्चे निकले पे वो हाली छोटे छोटे जिवें इंशाल्लाह थोड़ा अच्छे तरीके वाल तो केसों इन्हें को छली पाऊँ ये बड़े बेताबी बैठे एक कैल्शियम ब्लॉक से मैं आप घर बनाए हैं बोतलों के छोटे छोटे टुकड़े कर दे बेताबी दे जोड़ी बैठी से देखो बड़े गौर नाल छली उड़ी थी मैं। तीजे नंबर से ये जोड़ी से मादी अंडे लाई पे 4 माशाल्लाह बहुत अच्छी ब्रीडिंग है बहुत ज़बरदस्त। ये इधर नारे ते बड़ा शर्मांदा है कैमरे को बड़ा डरदा है बड़ा खाइदा है आदमी मेरे को शर्म आती है कैमरे को बड़ा लुकदा है। ये कैल्शियम ब्लॉक तो वगैरह से भी ये मैं आप घर खुद तैयार किए थे। टांग है बैठे सही छली खावन रही ये माशाल्लाह मेरे सारे पट्टे तकरीबन 2 4 6 ते इस 7वां ते 8वीं अंदर अंडा होते बैठी है। पर कैमरे थोड़ी जी शक्ल नजर आनी पी ये भी 5 अंडे लाई पई है। ये सामने यार डोले दूते नार बैठा ना ये नार हुन नाल गंडा हुआ है ते ये मादी भी हुन पैर आ गई है माशाल्लाह। ये बहुत अच्छी ब्रीडिंग है फास्ट ब्रीडिंग है ये और उम्मीद है कि अच्छी हो सी इन्हों को छली पाऊँ ये इंतज़ार है दाना इन्हों का खत्म है ऐसे इन्हों को छली पा रही थी और सारे ना देखो डरे बैठे थोड़े जे उत्ते चढ़ गए और मेरा पुत्र आ गया थे वो जवान आधे पैस छली छली देखो सी नर मादी बड़े शौक दे खाते पैन इन्हां दे यानी कि 2 बच्चे निकले। आपको जूम कर देता हूँ ये माशाल्लाह सारे मेरे पट्ठे तो लिया बैठे इन 8 ते छली ना को थोड़ी जी पा दी क्योंकि आजकल ना छली बड़ी मुश्किल मिलती पई है। माशाल्लाह बहुत शौक दिखाने पे
कोशिश की करो यानी कि सर्दियों के छली लाजम दी करो लाजम, क्योंकि ये बड़ी शौक दी खाने